चलिए तोमियोका सा, मेरे रास्ते से हट जाइए। क्या तुम भाग सकते हो? अगर मुश्किल लगे फिर भी तुम्हें जाना होगा। अपनी बहन के साथ भाग जाओ। तोमियोका सा, शुक्रिया, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। वो खत पढ़ो। कि आप तांजीरो और उसकी छोटी बहन को अपने साथ रहने की इजाजत दें। अगर कभी नेज़ुको ने किसी इंसान को नुकसान पहुंचाया तो कामाडो तांजीरो के साथ साथ उरुकोदाकी साकुंजी और तोमियोका गियो अपनी जान देकर माफी मांगेंगे।